मध्य प्रदेश के भोपाल से 50 किलोमीटर दूर रायसेन का किला है। कहा जाता है रायसेन के राजा पास पारसमणि था, एक ऐसा पत्थर जिसके टच होने से कोई भी लोहे की चीज सोने में बदल जाती थी। पत्थर की वजह से महल में आक्रमण होने लग गए। जब राजा को लगा वो इस बार युद्ध हार जाएगा और पारस पत्थर की सुरक्षा नहीं कर पाएगा, इसलिए उसने उस पत्थर को अपने महल के तालाब में फेंक दिया। राजा वीरगति को प्राप्त हो गया, जिसके बाद कई राजा आए, लेकिन वो पत्थर किसी के हाथ नहीं लगा। आज भी लोग उस पत्थर को रात में ढूंढने जाते हैं। कोई लोग तो पागल भी हो चुके हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि उस पत्थर की रक्षा जीनी लोग करते हैं। और ये भी कहा जाता है जब अकबर का हाथी तालाब पार कर रहा था, मंदिर सोने में बदल गई थी। ये सब इसलिए हुआ था क्योंकि उस नदी में पारसमणि था और पारसमणि के छूने मात्र ही लोहे की चीज सोने में बदल जाती थी।